अनबॉक्सिंग एंड बहुत सारी चीज़ें होंगी हमारी अनबॉक्सिंग वीडियो में। तो ये है मेरा छोटा सा बेबी काम करो। तो अनबॉक्सिंग होगी बहुत सारी चीज़ों की, तो जो कि आप सोच भी नहीं सकते। और ये जो बैकग्राउंड म्यूज़िक आ रहा है ना, फैन की आवाज़ है यार, थोड़ा मैं चेंज कर देना प्लीज़ प्लीज़। मैं कुछ नहीं कर सकती, मेरी दादी यहाँ पे नमाज पढ़ रही है। सॉरी, मैं कुछ नहीं कर सकती। चलिए देखते हैं। वेट मुझे आपसे एक बात बोलनी थी। वैसे मैं आजकल बहुत ज़्यादा दुखी चल रही हूँ, क्योंकि आप लोग आजकल है कि मेरी वीडियोस पर लाइक करती हैं, ना ही सब्सक्राइब करती हैं, और ना ही आजकल तो शेयर भी नहीं हो रही है। यार सब्सक्राइबर्स भी घटने वाले घट रहे हैं। प्लीज़ यार प्लीज़, अगर अभी मैं शॉर्ट्स इसलिए ला रही हूँ, जब आप मेरे शॉर्ट्स वीडियोस को सपोर्ट करेंगे तो हम शॉर्ट्स वीडियोस एक हफ्ते में संडे और सैटरडे में लाएंगे। शॉर्ट्स को साइड करते हैं, फिर जो हमारी लॉन्ग वीडियोस जो आ रही है वो आएंगे आपको डेली मिलेंगी, डेली ब्लॉगिंग। और डेली ब्लॉगिंग हमारा शाम से शुरू होगा, या तो आप भूल गए, या तो मैं मिनी ब्लॉग लाऊंगी, या तो मैं फुल ब्लॉग लाऊंगी। क्योंकि फुल ब्लॉग में भी आपको 2 मिनट से ज़्यादा का ब्लॉग नहीं दे सकती, क्योंकि मैं जो है ना मेरा पूरा रूटीन भी बताऊंगी। मैं एक दिन बस ऐसे खड़ी वैसे आप बताइएगा, अगर आपको जरा सी भी हंसी आ गई, let's get start. फर्स्ट थिंग हमारी ये होने वाली है, ये है हमारी पेन पेंसिल। खोल के दिखा देती है, ये आ गई इनकी लीच दिखा देती हूँ कितनी की है। एक पैकेट में इन्होंने कितने ली थी, 4, और 5 भी उसके अंदर। ये लीड्स हैं, ओके। तो हमारी आती है नेक्स्ट पेन पेंसिल। देख सकते हैं बिंदी सी है, झूम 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 झूम। चलिए नेक्स्ट चीज पे पढ़ते हैं। नेक्स्ट चीज आती है हमारी ये, मैं आपको बताऊंगा तो बड़ी क्लास में ये क्या है। चलो खोल दिखा देती हूँ। बैकग्राउंड म्यूजिक को प्लीज इग्नोर करिएगा। Barbie girl in my Barbie world, it's fantastic and bouncing human like balloons. ये देख सकते हैं, ये है व्हाइटनर डॉम्स का, फोकस क्यों नहीं होगा। ये है हमारा डम्स का व्हाइटनर, ये है डम्स का 25 रुपये का 15। और ये जो हमने लिया था ये था हमारा 20 रुपये। सॉरी अगर आपको मेरा हाफ फेस दिख रहा हो। देन गाइस हमारे पास आता है ये मॉन्टेक्स के रेड ब्लू ब्लैक, ये तीनों पेन आते हैं हमारे पास। ये है हमारे मॉन्टेक्स के पेन। इनको मैं फर्स्ट टाइम यूज करने वाली हूँ, जेल है वैसे तो। अब मैं ये नहीं बोल सकती कि ये बहुत चक बड़ी है या तो फिर खराब, ठीक है। हम आपको बताएंगे इनको यूज करने के बाद। गाइस हमारी नेक्स्ट थिंग है, ये मुझे बहुत ब्रिलियंट लगी। तो सॉरी आपको अगर मेरा हाफ फेस दिख रहा हो, आपको दिख रहा है ना, तो ये है मेरी वन ऑफ द फेवरेट थिंग। इस पे बने हैं
दिखा ना इसकी। और ये देख सकते हैं यहाँ पे है, और ये ऐसे यहाँ से खुलता है। अगर आपने ये खोल दिया तो ये सारा ग्लिटर बाहर फिसल जाएगा। तो ये देख सकते हैं इसकी टिप। ये देख सकते हैं, वाह क्यूटी है ना। और यहाँ पे कुछ लिखा है, एक मिनट अभी पंक्ति बंद कर देती हूँ। यहाँ पे लिखा है मैजिक, इट्स मैजिक, सारे मैजिक। नेक्स्ट थिंग लाते हैं, मेरी बॉय क्यूटी से है ना। तो कैसी बाल वाल तो कुछ नहीं है, ये इसकी बहुत है। अगर कहीं सॉरी, और अगर वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है तो इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, क्योंकि इतना सारा सामान मैं उठा के ले आई। ये देख सकते हैं इस पर ब्लैक पिंक है स्केटबोर्ड पे, एंड आई लव ब्लैक पिंक ऑल्सो। एंड इसकी घर भी बड़ी है, इससे लिखा भी बड़ा है। और मेरे पास इसका एक और है, कोई वाइट और पिंक है उस पे, और ये है हमारी दो पेन्स। मुझे अपनी क्लियर दे दो। ये है हमारी पेन का, और मेरे पास बीचेस वाला भी है। हाँ, और गाइस ये है मेरे पास BTS के पेन। ये इरेजेबल पेन है, इनसे दिखाई दे रहा होगा ना आपको, ये इरेजेबल पेन है। ये देख सकते हैं, ये दोनों मेरे पास पीच कलर के इंक, मुझे इनसे लिखने में बहुत पसंद है। ये दिखाई नेक्स्ट थिंग ये आ गई पेंसिल इरेजर, जम्प्स की, ग्रूव की, चलिए सबसे मेन थिंग जो कि मैंने लास्ट में लाई हूँ मैं। ये देख सकते हैं, वो क्यूट ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे इरेज करेंगे। और इसकी रिफल्स भी आई है, ये इसकी दो रिफल्स हैं, एक इसके अंदर भी है। तो यस गाइस, इतनी थी ये वीडियो। यस गाइस, तो इतनी थी ये हमारी वीडियो। तो गाइस मैं एसी में आके बैठ चुकी हूँ, बड़ा सुकून। मैं वहाँ पे फैन चल रहा था, और वैसे भी वो खुद बहुत आवाज़ कर रहा था, तो वहाँ पे हवा भी नहीं लग रही थी। यस गाइस, तो इतनी थी ये वीडियो। आई डोंट नो, मेरी आँख में से धुआं नहीं आ रहा है। वंस मोर, यस गाइस, इतनी थी ये वीडियो। एंड सब्सक्राइब माय चैनल। Yes guys, please इतनी मेहनत से मैं आपके लोगों के लिए वीडियो बनाती हूँ इस कंट्रो। Yes guys, तो प्लीज मैं आपसे बहुत ज़्यादा दुआ कर रही हूँ, और मेरे चैनल पे सब्सक्राइबर्स भी बहुत कम हो रहे हैं। प्लीज गाइस, प्लीज लाइक एंड शेयर एंड ऑल्सो सब्सक्राइब।